क्या आप जानते हैं जिस सीमेंट से आप अपने घर को बनाते हैं आखिर उसे फैक्ट्रियों में कैसे तैयार किया जाता है? चलिए जानते हैं। तो दोस्तों, सीमेंट बनाने के लिए सबसे पहले बड़े बड़े पहाड़ों को डायनामाइट से ब्लास्ट करके तोड़ा जाता है, क्योंकि इन पहाड़ों से चुना पत्थर निकलता है जो सीमेंट बनाने में बहुत ही ज्यादा काम आता है। जब ये पत्थर टुकड़ों में टूट जाते हैं तब इन्हें बड़े बड़े ट्रकों में भरकर फैक्ट्री तक पहुंचाया जाता है, जिसमें सिर्फ चुना पत्थर ही नहीं बल्कि चिकनी मिट्टी और जिप्सम का भी इस्तेमाल किया जाता है। फिर उसके बाद इनको भट्टी में 1400 से 1500 डिग्री सेल्सियस के तापमान पर पकाया जाता है, जहां ये एक ठोस मिश्रण में बदल जाते हैं। फिर इसको ठंडा करके बोरियों में इस तरह से पैक कर लिया